बिल्डिंग अंदर में प्रवेश करने से पहले बॉडी पर क्या क्या सेफ्टी लगाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बताने वाले बिल्डिंग लाइन पर काम करने वाले के लिए पर्सनल प्रोटेक्टिव कैसे यूज करें। पर्सनल प्रोटेक्टिव यूज करना चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आप बिल्डिंग लाइन में काम करते हो तो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट रिक्वायर्ड आपको लाजिम चाहिए। अगर आप बिल्डिंग के अंदर प्रवेश करना चाहते हो तो उससे पहले आपको उस सेफ्टी के बारे में समझ लेना चाहिए। इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करेंगे। पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट रिक्वायर्ड में आपको बॉडी पर क्या क्या सेफ्टी लगाना चाहिए। बिल्डिंग अंदर में प्रवेश करने से पहले सबसे पहले आपको आई प्रोटेक्शन चाहिए, जो कि आँख का ग्लास चश्मा हो गया वो चाहिए। उसके बाद आपको हेलमेट चाहिए। उसके बाद आपको मास्क लाजिम चाहिए। उसके बाद हो गया आपका हैंड ग्लव्स चाहिए। उसके बाद हो गया सेफ्टी जैकेट चाहिए। उसके बाद हो गया आपको यूनिफॉर्म चाहिए। उसके बाद आप हो गया सेफ्टी शूज चाहिए। पूरा आप प्रोटेक्शन करते हो तो आप बिल्डिंग लाइन में काम करने से खतरों से बच सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप कहीं कोई जगह पे बिल्डिंग लाइन में कोई जगह पे कौशन रखा होगा या बैरिकेड किया होगा चारों तरफ से, बीच में कोई तरफ से है, उसको तोड़ना नहीं, उसको फेंकना नहीं, से है ना। बैरिकेड का अंदर प्रवेश नहीं होना है। हो सकता है बैरिकेड के अंदर कुछ खतरा सामान हो, या बैरिकेड इसलिए लगाया जाता है कि इसके अंदर में कुछ काम के सिलसिले या कुछ खतरे का मटेरियल रखते हैं। बैरिकेड होते हुए वहाँ पे जाना खतरा है, से है ना। उसके बाद हो गया, अगर आप इसका फोल्डिंग में काम करते हो, इसका फोल्डिंग में काम करने वक्त आपको सेफ्टी बेल्ट लाजिम चाहिए। सेफ्टी बेल्ट यूज़ करना चाहिए। अगर आप सेफ्टी बेल्ट यूज़ नहीं करते, खुद को खतरे से प्रतियोग हो। पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट रिक्वायर्ड, हम तो ऑलरेडी आपको बोल ही दिया कि अपना खुद को प्रोटेक्शन करना है, से है ना। कोई बोले तो हम प्रोटेक्शन करेगा नहीं, अपना बॉडी को सुरक्षित खुद को करना चाहिए, है कि नहीं। और हमारे चैनल पर आप नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन ऑल कर दीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन जाएगा, वहाँ से सबसे पहले आप देख सकते हो। नेक्स्ट वीडियो आने के लिए इंतज़ार कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।